आपको पता है यहाँ पे क्या हो रहा है? ये रहा मेरा चिकन जो मैरिनेट हो रहा है, यहाँ पर चावल भीग रहे हैं, यही सारे मसालों की तैयारी है। यहाँ पर बनने वाली है मेरी बिरयानी के मसाले, यहाँ पर बॉईल हो रहा है बिरयानी के लिए चावल। तब ये जो चीज़ है ये बन रही है हमारी दावत की क्लास, जो आपको सारी डिटेल्स नीचे मिल जाएगी। हम यहाँ पर पूरी दावत की क्लास कवर अप कर रहे हैं, जिसके अंदर आपको मिलेगी स्मोकी चिकन तंदूरी बिरयानी, जो कि ये है। इसके साथ होगा स्टार्टर, ग्रेवी, मीठा भी है और टर्किश सैलेड भी है। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको सीखनी है, आपको सारी डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी नंबर के साथ और डीएम के साथ। जल्दी जल्दी से क्लासेस ज्वाइन करो और ऐसी तैयारी, ऐसी दावत आप भी तैयार कर सकते हो।